हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज दिन इतवार का ये मैं आपको दिखा रहा था मेरी बजरी पैरोट्स की नर्सरी। इस वक्त ये पैरोट्स आपको बड़े बच्चे हैं सारे, और ये आपको बड़े एक्टिव नज़र आ रहे होंगे इस वक्त। इनको मैंने अभी भी असल में लूसन डाला है। लूसन ये बड़े शौक़ से खाते हैं। तो ये मैं आपको एक ओवरव्यू देना चाह रहा था अपने बजरी पैरोट के जो बच्चे निकले थे उनका। बाकी मेरे बड़े वाले जो जोड़े हैं वो ये हैं सारे। इनको भी लूसन डाला और ये सब अभी लूसन खाने में ही मसरूफ़ है। अच्छा, इस हफ्ते जो है मैंने इसके अंदर 2 बजरी के पैरोट्स के बच्चे जो है ट्रांसफ़र करने हैं उनके पेरेंट्स की केज से। उसके अलावा फिर उसके नेक्स्ट वीक में 5 पट्ठे और इधर ट्रांसफ़र करूँगा। तो ये प्रोग्रेस है इस हफ्ते की। ये देखें ये बच्चे कितने शौक़ से ये लूसन खा रहे हैं। तो माशाल्लाह ये हैं कितने माशाल्लाह एक्टिव बच्चे हैं सारे के सारे। ये जो है सब एक्टिव हैं। ठीक है, तो ये थी प्रोग्रेस मेरे बजरी पैरोट्स के बच्चों की। आज 4 तारीख है, 4 दिसंबर। इंशाल्लाह फिर आगे जो प्रोग्रेस होगी वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अल्लाह हाफिज़।